पढ़ ही जाते हैं मतलबी दुनिया के छींटे, पढ़ ही जाते हैं मतलबी दुनिया के छींटे। यहाँ पे कोई रिश्ता बेदाग नहीं होता। आशा नहीं है नफ़रतों के शहर में मोहब्बत का मका बना लेना। आशा कहाँ है नफ़रतों के शहर में मोहब्बत का मका बना लेना। वरना कोई आशिक आज गुमनाम नहीं होता। और हर रिश्ते को गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड के तराजू में मत तौला करो। सब रिश्तों को गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड के तराजू में मत तौला करो। कुछ रिश्ते उनसे भी ऊपर होते हैं, बस उनका कोई नाम नहीं होता।